दोस्तों, अगर आपको सूखी खांसी के साथ सर्दी, नाक बहना या छींक आने की प्रॉब्लम है, तो आज बात करते हैं ZX प्लस कॉफ सिरप शुगर फ्री के बारे में। ये सिरप ड्राई कफ और कोल्ड के सिम्टम्स में राहत देने के लिए यूज होता है। इसमें ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो खांसी और कोल्ड के सिम्टम्स को कंट्रोल करने में हेल्प कर सकते हैं। डोज हमेशा पेशेंट की एज और कंडीशन के हिसाब से डॉक्टर की सलाह से लेनी चाहिए। बच्चों में यूज करने से पहले डॉक्टर से जरूर पूछें। ऐसे ही मेडिसिन नॉलेज के लिए NH फार्मेसी नॉलेज को सब्सक्राइब करें।